चलन मंजी एक ते जवानियां दो। सॉरी जनाब, मैं ज़रा मंजी देख के ध्यान मेरा बदल गया सी। ते अस्सलाम वालेकुम। अज असी लैके आए जी 28 दा मुगल सन डस्का पाकिस्तान। जनाब इंजन है भी अच्छा है, बॉडी वाइज चलाई वाइज ये 2 वारियां ते लगा जनाब। तो छोटा जन ने सेटअप करके बहुत ही प्यारा सेटिंग फैटिंग कर ली है। आज हम चला के विखाने तुहानू ते फिर देखो जी। पर एक सब तो जरूरी चीज़ तुसी नहीं भूलनी ओ की सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। जनाब साढ़े नाल थोड़ा जा दिल ला लिया करो, सब्सक्राइब करके बेल दा आइकन भी दबा लिया करो। चलन बंद कर बड़े लेट हो क्या दे वो 2-4 मिनट से बनाएंगे। मैं रंग बोल पाता है 2 साल हो गए। कितने ले आए? मैं ले आए 35-40 हज़ार रुपये लाया डस्के वो डस्के करा। अच्छा मठा मठा इथां ही चलदा आ रहे थे? हां इथां ही आ रहे थे। दो में यार इकट्ठे चलेंदे रहे? जी हां दो में इकट्ठे के बारे 2 रिंगां ते चलदा रही। तो तेल शेल दी कोई एवरेज चेक कीती? हां घंटे च कितना पी जांदा? नहीं घंटे कदी नहीं की दिहाड़ी आप टैंक की भरे ने। अच्छा इस सीजन है जेड़ा
पेटी दे पेटी दा हाँ 2 दिहाड़ी ते 1 रात सारी कट रहिंदा है टैंकी दे 2 दिहाड़ियां ते 1 रात ते कितने लीटर दी टैंकी है 40 लीटर बेहतरीन है माशाल्लाह बेहतरीन है हाँ जी बस इंज जान पे दिया बस सीढ़ी है हां हां 3 घंटे चल गया लीटर घंटे 1.5 लीटर दी एवरेज अपनी 6 लीटर दी चलो आ जाओ ਤੇ ਬੋਰੇ ਤੇ ਆਖਿਆ 10 ਕੇਜੀ ਕਰਾਇਆ ਮਰੇਂਗੇ ਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਪਾਣ ਦੋ ਅੱਗੇ ਆਣ ਬਾਵਾਂ ਨੇ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਇਵਾਂ ਚੋ ਜੇ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਨਾ ਹੋ ਰੰਗ जी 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 ਉਹਨਾਂ ਖਾਲੀ ਨਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਇੰਜਾਂ ਬਈ ਇਹ ਆ ਟੱਕਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸੇਪ ਗਈਆਂ ਆਂਦੋ ਹੈ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਸੇਪ ਗਿਆ सही सही ਇਹ ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰੰਗ ਹਨ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਟੱਕਰ ਛੋੜੀ ਖਾਲੀ ਇਹ ਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ। ਮੂੰਹ ਛੋੜ ਗਿਆ सही गल ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਇੰਜ ਰਲਣ ਤੇ ਨਾਲ ਮੂੰਹ ਰਲ ਵੈਂਦਾ उन्ना काम करना दा फैंसी इन्ना करना दा 6 महीने च एक बारी उन्हां दा काम है रोज दा ਚਲੋ 4 ਇੰਜਣ ਲੱਗ ਗਿਆ अच्छा अच्छा ਤੇ ਇਹ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਾਇਆ ठीक है भाई जी ना की ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂ ਨਾ ਮੰਦਾ ਦੇ अच्छा ਤੇ फोन नंबर है ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜੀ ਹਾਂ ਦੇਵਿਓ ਹਾਂ 0305 ਹਾਂਜੀ 694304 6964 ਹਾਂ 694304 ठीक है भाई जी बहुत मेहरबानी जी ਹੁਣ ਬਾਬਾ ਕੋ ਪਾਣੀ ਲਾ ना बहुत मेहरबानी जी ਮਜ਼ਾਕ ਤੋਂ ਹਟ ना ना बहुत मेहरबानी जी ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਬੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ इंशाल्लाह मोड़ अच्छा जी अल्लाह हाफिज़ फिर मिलेंगे किसी और वीडियो सानू दुआवां याद रखियो बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज़ For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.